हाय एवरीवन, दिस इज़ यश हियर एंड वेलकम बैक टू अनदर एक्साइटिंग कार रिपेयर वीडियो। तो आज हमारे पास ये रेनॉल्ट डस्टर कार जिसमें सस्पेंशन रिलेटेड काम है। तो ये गाड़ी को जब हमने ट्रायल लिया तो ये ख़राब रास्तों में गाड़ी काफ़ी नॉइज़ आ रहा था सस्पेंशन का। तो जैसे हम ख़राब रास्ते पे गाड़ी को चला रहे थे या कोई गड्ढे में गाड़ी को लेके जा रहे थे तो इसमें एक मेटेलिक आवाज़ आ रहा था, कट कट ऐसा करके आवाज़ आ रहा था। तो इस वीडियो में हम आपको बताएं कि इसके कौन से पार्ट्स फॉल्टी है, इसमें क्या काम होने वाला है, ये सारा चीज़ आपको वीडियो में डिटेल में बताने वाले हैं। तो ये वीडियो एंड तक देखना क्योंकि वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो गाइस, अगर आप इस चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट करें तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड आप हमें इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हो जहां आपको हमारे वर्कशॉप के सारे लेटेस्ट अपडेट्स मिलेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी इसका खोलना शुरू कर देते हैं। खोल के मैं बताता हूँ क्या क्या गया है क्या नहीं गया। ओके, तो टायर पूरा खोल दिया है। तो मनसा भाई, सस्पेंशन में क्या क्या प्रॉब्लम है? इसका शॉकअप लीकेज है, का ऊपर से शॉकअप लीकेज है। शॉकअप लीकेज है। शॉकअप का माउंट देख रहे हैं आप, फट चुका है। ओके, रिंग रोड भी गया है। लोराम का बुश कटे हुए इधर। ये देखो, ये आवाज़ ना। हाँ, लोराम की बुश जो कटे आवाज़ आ रहा है। ओके, हैंड बॉल जॉइंट, एंड बॉल जॉइंट में क्या प्रॉब्लम है? हैंड बॉल जॉइंट भी आवाज़ करा ना। चलिए बताओ। ओके, तो ये तीनों चीज़ हमें रिप्लेस करनी पड़ेगी। तो इसका हमने शॉक एब्जॉर्बर खोला है एंड इसका भी लोअर आर्म हमें खोलना है। तो ये जो एक्सेल है ये ऐसे ही नीचे अगर हैंग होते रहेगा तो इसका बूट कटने का बहुत चांसेस है। तो इसके लिए हमने इसको खोल के यहाँ पे ऐसे हैंग करके रखा हुआ है ताकि इसके बूट को कोई प्रॉब्लम ना हो। ये नकल पूरा अलग हो जाएगा एंड इसके बाद हमारा लोअर आर्म बाहर आ जाएगा। अभी ये 2 बोल्ट हमें खोलने हैं लोअर आर्म के, तो ये हमारा पूरा लोअर आर्म असेंबली बाहर आ जाएगा। तो इसका लोअर आर्म भी बाहर आ चुका है। तो अभी लास्टली इसका जो स्टीयरिंग का एंड बचा है खोलने के लिए, तो यहाँ से भी इसका आवाज़ आ रहा था, तो इसके लिए इसे भी हमें रिप्लेस करना पड़ेगा। तो सिर्फ एक ही कारण नहीं था ये नॉइज़ का, मल्टीपल रीज़न थे। तो सारे जो भी फॉल्टी पार्ट्स थे वो डायग्नोस किए, इसे हम रिप्लेस करेंगे। ये एंड पूरा बाहर आ चुका है एंड ये इसका प्ले काफ़ी ज़्यादा प्ले है एंड दोनों साइड के एंड का सेम कंडीशन है। सो इस कार के जितने भी फॉल्टी पार्ट्स थे ये सारे हमने डिसमेंटल कर लिए हैं। तो मैं अभी आपको एक एक पार्ट बताऊंगा कि पार्ट में क्या क्या फॉल्ट है। नया और पुराना पार्ट मैं आपको दोनों बताऊंगा और अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। तो मैं शुरुआत करता हूँ शॉक एब्जॉर्बर से। तो ये इस कार के पुराने शॉक एब्जॉर्बर के रिफ़िल है। तो आप देख सकते हो ये दोनों शॉक एब्जॉर्बर काफ़ी वीक है, इसका पूरा किट कट चुका है, इसमें लीकेज है। बट ये वाले शॉक एब्जॉर्बर के रिफ़िल में काफ़ी ज़्यादा लीकेज है। ये लीकेज की वजह से तो इसके फ्रंट के दोनों शॉक एब्जॉर्बर काफ़ी वीक थे एंड इसमें हेवी लीकेज भी थे। तो हमने इसके शॉक एब्जॉर्बर के रिफ़िल चेंज किए हैं। स्प्रिंग इसकी अच्छी कंडीशन में थी, इसके लिए हमने स्प्रिंग वही पुराने लगाए एंड इसमें जो माउंट है वो भी हमने नया लगाया है। तो ये इसके फ्रंट के दोनों शॉक एब्जॉर्बर के रिफ़िल हमने रिप्लेस किए हैं। अभी सेकेंड हम बात करेंगे लोअर आर्म असेंबली के बारे में। तो ये है इस कार का पुराना लोअर आर्म असेंबली। अभी आप इसका बॉल जॉइंट देखिए, इसमें कितना प्ले है। ये मैं हाथ से घुमा रहा हूँ, ये इजीली घूम रहा है यानी इसी की वजह से ज़्यादा आवाज़ आ रहा था। यही मेन सस्पेक्ट था मेनली, ये आवाज़ आ रहा था गाड़ी आगे पीछे करते टाइम। अभी मैं ये नया लोअर आर्म असेंबली आपको बताऊंगा, इसमें कैसा प्ले है कि नहीं वो दिखाऊंगा। इसको मैं ज़ोर से घुमा रहा हूँ तब जाके घूम रहा है, इसमें ज़्यादा प्ले नहीं है। तो ये लोअर आर्म असेंबली भी हम लोग दोनों रिप्लेस करने वाले हैं। बाद में थर्ड हम बात करेंगे लिंक रॉड के बारे में। तो ये जो लिंक रॉड है ये आप देख सकते हैं इसमें कितना प्ले है, ये हाथ से इजीली मूव हो रहा है। तो ये जो सस्पेंशन के जो भी पार्ट होते हैं सारे वेयर एंड टेयर पार्ट होते हैं। हम कैसे गाड़ी को चलाते हैं, गाड़ी को कैसे मेंटेन रखते हैं, उसके ऊपर सस्पेंशन की लाइफ होती है। तो ये न्यू लिंक रॉड, इसको भी मुझे ताकत लगाना पड़ रहा है घुमाने के लिए। तो ये दोनों लिंक रॉड भी हम चेंज करने वाले हैं। तो अभी हम बात करेंगे स्टीयरिंग के एंड की। तो स्टीयरिंग के एंड का जो बॉल जॉइंट है ये भी काफ़ी फ्री है, पुराना वाला। एंड अभी ये नया वाला देखते हैं। तो नए वाले में मुझे ताकत लगानी पड़ रही है घुमाने के लिए। यहाँ से भी आवाज़ आ रहा था, मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था। एंड लास्टली जो है स्टीयरिंग का बॉल जॉइंट, ये तो मैं ऐसे ही घुमा रहा हूँ तो भी हिल रहा है।
इजीली उंगलियों पे घूम रहा है ये। एंड ये न्यू बॉल जॉइंट, इसको मुझे पूरी ताकत लगानी पड़ी तब जाके ये थोड़ा घूम रहा है। तो ये सारी चीज़ें हम रिप्लेस करने वाले हैं, तो ये मैं रिप्लेस कर रहा हूँ। एंड लास्टली इसकी जो बैलेंस रोड की जो बुश है वो भी हम रिप्लेस करने वाले हैं। सो गाइस, अभी हम कार में सारे न्यू पार्ट्स इंस्टॉल करने वाले हैं। तो अभी बात ये आती है कि अगर हम इस प्रॉब्लम को इग्नोर करें तो हमें आगे क्या डिफ़िकल्टीज फेस हो सकती है। तो सबसे पहली बात तो आपकी गाड़ी बिल्कुल भी स्टेबल नहीं चलेगी एंड आपका जो राइड क्वालिटी कार का वो काफ़ी ख़राब हो जाएगा एंड साथ ही साथ वो आपके टायर्स को भी डैमेज करेगा। सो गाइस, इस प्रॉब्लम को ज़्यादा टाइम तक इग्नोर ना करें, जल्द से जल्द आपकी गाड़ी का काम कराए। अभी लास्टली हम कार का व्हील अलाइनमेंट करने वाले हैं क्योंकि कार के सस्पेंशन का पूरा काम किया है एंड देन लास्टली हम कार का ट्रायल लेंगे। तो सस्पेंशन का पूरा काम हो गया है, कार का हमने अलाइनमेंट भी करा लिया है। तो अभी हम ट्रायल ले रहे हैं फाइनल कि अलाइनमेंट बराबर हुआ है कि नहीं, वो भी चेक करेंगे एंड अगर कोई नॉइज़ है कि नहीं वो भी पता चलेगा। तो गाड़ी आगे से तो काफ़ी स्मूथली चल रही है क्योंकि इसके शॉक एब्जॉर्बर भी चेंज किए हैं और अभी ख़राब रास्ते पे भी गाड़ी जा रहा है तो कोई नॉइज़ नहीं आ रहा है, साइलेंट हो गई गाड़ी पूरी। सो गाइस, ये वीडियो यहीं पे एंड होता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। मैं आपको मिलूंगा जल्दी अगले वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। सो फॉर नाउ, हैप्पी मोटरिंग, स्टे सेफ।